बटुक भैरवाय नमो नमः। नमस्कार, मैं आज एक बार फिर से आप सबके सामने पंडित प्रवीण भारद्वाज इस हिंदू ज्योतिष यूट्यूब चैनल के माध्यम से एक महत्वपूर्ण विषय के बारे में जानकारी लेकर के दोबारा उपस्थित हुआ हूँ। जैसा कि मंत्र जो मैंने जपा, जिसका उच्चारण किया, उससे आप सभी समझ गए होंगे कि 12 जून जो कि ज्येष्ठ मास की शुक्ल पक्ष की 10वीं तिथि है, उस दिन गंगा दशहरा भी है। और उस दिन एक और विशेष ये दिन महत्व रखता है, बटुक भैरव। ये बटुक भैरव जी का जन्म दिवस भी है। तो सबसे पहले आप सभी को बटुक भैरव जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आइए जानते हैं कि इस शब्द का अर्थ क्या है और क्यों बटुक भैरव जी की उत्पत्ति हुई और इस जयंती के दिन हमें करना क्या चाहिए, इनके अवतरण का उद्देश्य क्या था, सिलसिलेवार हम इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले आइए जानते हैं बटुक भैरव शब्द का अर्थ। बटुक माने बालक, ब्रह्मचारी, वो बच्चा जिसकी उम्र 8 या 10 वर्ष से कम हो, उसके लिए हम बटुक शब्द का प्रयोग करते हैं। और भैरव माने भय को दूर करके भरण पोषण करने वाला। तो ये अर्थ हुआ बटुक भैरव का कि जो ऐसा बालक जो हमारे भय को दूर करके हमारा भरण पालन पोषण करता हो। तो साथियों, एक समय की बात है कि आपद नाम का राक्षस, जिससे सभी देवता भयभीत थे, वो उनको कष्ट दे रहा था। चारों और 10 दिशाओं में उसने हाहाकार मचा रखा था और उसको ये वरदान था कि उसको कोई नहीं मार सकता सिवाय किसी बटुक के। तो साथियों, सभी देवता त्राहिमाम करते हुए भगवान शंकर के सम्मुख उपस्थित हुए और अपनी पीड़ा बताई। तो भगवान शंकर ने देवताओं को उस कष्ट से मुक्त करने के लिए उस दिन बटुक भैरव का रूप धारण किया। तो साथियों, वो पावन दिन ज्येष्ठ मास की शुक्ल पक्ष की 10वीं तिथि थी, जो कि 2019 में 12 जून वो तारीख बनती है। तो इस दिन भगवान शंकर जी का नए रूप में बटुक भैरव के रूप में उन्होंने जन्म लिया। तो साथियों, ये दिन इसीलिए बटुक भैरव जयंती के रूप में मनाया जाता है। फिर उन्होंने उस आपद नाम के राक्षस को नष्ट कर दिया, उसको समाप्त कर दिया, उसका उद्धार किया। इसीलिए इस दिन का विशेष महत्व है। अब हमें ये जयंती, इन बटुक भैरव जी की पूजा क्यों करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, इसके बारे में जानते हैं। इस दिन सबसे पहले अपने जल में गंगा जल डाल करके स्नान करना चाहिए। शुद्ध वस्त्र धारण करके हमें बटुक भैरव जी के मंदिर में या फिर भगवान शंकर जी के मंदिर में जा करके उन्हें लाल फूल से, लाल सिंदूर से हमें उनकी पूजा करनी चाहिए। ओम बटुक भैरवाय नमः, इस मंत्र का हमें यथाशक्ति जाप करना चाहिए। साथियों, ध्यान रखें, इस दिन बटुक भैरव जी के वाहन हमें श्वान यानी कि कुत्ता, हमें इसको किसी भी रूप में प्रताड़ित नहीं करना चाहिए। हमें कुत्ते को उस दिन हलवा या हमें उसको दूध पिलाना चाहिए। साथियों, अगर हम चाहते हैं कि हम बटुक भैरव जी को प्रसन्न करें और बटुक भैरव जी की पूजा की क्यों जाती है, तो साथियों,
जो भी व्यक्ति अपने दुश्मनों से पीड़ित हो, उसका कहीं पर भी पैसा आर्थिक रूप से फंसा हुआ हो, कष्ट में हो, शारीरिक रूप से कष्ट में हो, तो साथियों उस व्यक्ति को जरूर से जरूर बटुक भैरव जी की आराधना करनी चाहिए, पूजा करनी चाहिए। साथियों ये निश्चित है कि यदि हम विधि विधान से, व्रत से, इस नियम का पालन करते हुए बटुक भैरव जी के स्वरूप का ध्यान करेंगे, उनकी आराधना करेंगे, तो वो व्यक्ति अपने शत्रुओं से मुक्त होगा, उसका फंसा हुआ पैसा निकलेगा, वह आर्थिक रूप से समृद्ध होगा, उसके परिवार में खुशहाली रहेगी। और अधिक जानकारी के लिए आप सभी नीचे दिए गए नंबरों पर के माध्यम से हिंदू ज्योतिष से पंडित राहुल भारद्वाज जी से भी संपर्क कर सकते हैं, जो आपको विस्तार से और विधि विधान से इस व्रत के महत्व को समझाएंगे, तरीके को समझाएंगे। क्योंकि साथियों काम करना तो हम सभी जानते हैं, मोबाइल के माध्यम से, नेट के माध्यम से हम निकाल के देख सकते हैं, लेकिन वास्तविक रूप से क्या विधि विधान होता है, किस व्यक्ति के लिए क्या मंत्र या क्या तरीका सही रहेगा, वो व्यक्ति के हिसाब से डिफर करता है। तो हमें अधिक जानकारी के लिए संस्थान से संपर्क करना चाहिए, ताकि जो व्रत नियम हम कर रहे हैं उसका अधिक से अधिक लाभ हम प्राप्त कर सके। तो साथियों इस अवसर को हम बिल्कुल भी गंवाएंगे नहीं। और एक बार फिर पुनः वही निवेदन कि जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया करके अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों को, साथियों को, रिश्तेदारों को भी सब्सक्राइब कराएं चैनल को, और कमेंट जरूर करें, लाइक करें। इसी प्रकार से हम नई नई वीडियोज लेकर आपके सामने आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।